दोस्तों अगर आपकी भी गाड़ी के आगे वाला शॉकर इस तरह से लीकेज है दोस्तों, तो आपको इसका कितना खर्चा लगेगा पूरा मैं बता देता हूँ दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हो ये सील है दोस्तों, ये वाली जो अंदर वाली सील है दोस्तों, ये आपकी ख़राब हो जाती है तो उसको दोस्तों चेंज करना पड़ता है। तो दोस्तों इसका टोटल खर्चा आएगा 150 रुपये, और दोस्तों 150 रुपये में एक शॉकर आपका रिपेयर हो जाएगा, ठीक है। अगर दोनों शॉकर रिपेयर तो सर दोस्तों इसका 300 रुपये खर्चा आएगा। और अगर इसका शॉकर पाइप, अगर ये वाला जो शॉकर पाइप आपको दिख रहा है सामने, अगर ये दोस्तों इसके अंदर स्क्रैच आ गए तो दोस्तों इसका पाइप चेंज होगा, इसका खर्चा लगाएगा, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।